फ्रेंड्स, आप सभी को हमारे YouTube चैनल अनमोल जीवन में स्वागत है। दोस्तों, मेरा नाम संजय कुमार है और मेरा चैनल स्वास्थ्य एवं रोगों से संबंधित जानकारी और उनके उपायों के लिए बनाया गया है। तो चलिए दोस्तों, आज हम बात करेंगे काली खांसी पे। यह खांसी आमतौर पर 10-12 साल से कम उम्र के बच्चों को भी हो जाती है। यह एक प्रकार का छूतिया रोग है। घर में एक बच्चे को होने पर बाकी बच्चों पर भी इसका हमला हो जाता है। इसके दौरे पड़ने पर बच्चे खांसते खांसते हैरान हो जाते हैं और खाया पिया भी खांसते खांसते उल्टी हो जाती है। पाचन शक्ति भी कमज़ोर हो जाती है और बच्चे दिनों दिन सूखता जाता है। लोग इसे कुकुर खांसी या होपिंग कफ भी कहते हैं। यह खांसी देखने में बड़ी खतरनाक होती है और ऐसा लगता है कि बच्चे को खांसते खांसते दम निकल जाएगा, पर यह प्राणघातक रोग नहीं है। इससे मरने वाले बच्चे कम पाए जाते हैं। इस खांसी की अवधि कम से कम 2 महीने तक हुआ करती है। इसको यदि बिना इलाज के छोड़ दिया जाता है, अगर बच्चे को हल्का पौष्टिक और कम भोजन किया जाए तो यह 2 माह में स्वयं ही आराम हो जाता है। लेकिन फिर भी इसका इलाज करना उचित ही होता है। लेकिन अभी तक इसका बहुत बढ़िया इलाज नहीं निकल पाया है, या कह सकते हैं कि नहीं मिल पाया है। परदेसी इलाज इसके लिए बड़ा कामयाब सिद्ध हुआ है। हम आगे कुछ बहुत ही उत्तम और लाभदायक इलाज बताने वाले हैं। अगर आपके घर में किसी बच्चे को काली खांसी होती है तो प्लीज़ इसे एक बार जरूर आजमाएं, आपको फायदा ज़रूर होगा। तो चलते हैं विधि की ओर। तो विधि कुछ इस प्रकार की है कि विधि के लिए लहसुन का रस 20 बूंद, पानी 3 बूंद और शहद 3 बूंद, इन तीनों चीज़ों को 1 चम्मच में मिलाकर एक खुराक बनाकर पिला दें। दिन भर में 3 खुराक ताज़ी दवाई ऐसे ही बनाकर पिला दिया करें। ईश्वर की कृपा से शीघ्र आराम हो जाएगा। छोटे बच्चे को आधी या चौथाई खुराक दें। तो ये थी काली खांसी की दवा, जिसे इस्तेमाल करके आप काली खांसी से बच सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।